तो बर्तमान बड़ खबर सामना को आसी बंगोपसागर सृष्टि है घूर्णिबलय आज आरंभ हो बड़ वर्षा सृष्टि है घूर्णिबलय 5 दिन जाए लगी वर्षा तेज क्यों जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जाना किंतु पूर्व वीडियो लाइक कर चैनल नु आसी चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखे मोबाइल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आप चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे। चलतु डेरी नक खबर पर नजर पकड़ा। मरुड़ी आशंका भितर आसंता कालिटारू 5 दिन पर सारा राज्य में वर्षार चेतावनी देइछि पानीपाग विभाग। किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा चेतावनी दिया जाइछि। बिजुली घड़घड़ी और पवनर येलो अलर्ट भी जारी करिछि पानीपाग विभाग। बंगोपसागर सृष्टि होइछि घूर्णिबलय प्रभाव में बुधवार ठारू राज्य में वर्षार परिमाण बढ़िबो बोली आकलन करिछि पानीपाग विभाग। 29 तारिख जाए विभिन्न जिले में वर्षा संभावना। 24 तारिख में गंजाम गजपति रायगड़ा कंधमाल मयूरभंज केन्दुझर और सुंदरगढ़ में प्रबल वर्षा संभावना। 27 तारिख में मालकानगिरी कोरापुट रायगढ़ कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर बलांगीर नुआपड़ा बरगढ़ गोटे दुईटी स्थान में प्रबल वर्षा संभावना। 28 तारिख में संबलपुर बरगढ़ गोटे दुईटी स्थान में अति प्रबल वर्षा। अनुगुल खोर्धा नयागढ़ बौद्ध सोनपुर गंजाम गजपति मयूरभंज और केन्दुझर में प्रबल वर्षा एवं संभावना रही। सेपटे सारा राज्य को छुईछि मौसुमी वायु। 6 जिले में स्वाभाविक वर्षा होइतिबा बेले 24 जिले में नियंत्रित वर्षा होइछि। आज सुधा 154 मिलीमीटर वर्षा हेबा कथा किंतु 41% कम वर्षा होइछि। तेबे कालीटू वर्षा एले स्थिति बदलिबा आशा करा जाउछि। 20 और 27 तारिख पर 20 जिले में बिजुली और घड़घड़ी येलो वार्निंग जारी होइछि। 27 और 28 तारिख में 23 जिला को बिजुली घड़घड़ी येलो वार्निंग 30 रु 40 मिलीमीटर बेगर पवन रही पारे। सारा राज्य में दक्षिण पश्चिम वायु सक्रिय रही तेणु वर्षा बढ़िबा बोली आकलन करा जाइछि। आगको एमती सटीक सूचना जानापी आम चैनल सहित जड़िए रुहतु। चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखे दिया बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखु जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आप चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखिपारे। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा सतर्क टीवी।